गाइस देख सकते हैं हम आज आए थे अपने गांव में खाद भरने के लिए गोबर। तो गोबर भरने वाला सिस्टम देखो ये कितना शानदार है। तो जिसका सादा वीडियो है ट्रैक्टर में पावर में भी नहीं है तो चल जाएगा, ये बिना जैक वाला है ये। अभी देखना तुम इसके, तो ये 50 HP के ट्रैक्टर पे चलेगा भाई। जो भी आप लोग लेना चाहते हैं तो बढ़िया है अपने किसानी के लिए। ये देखिए कितना शानदार टूट रहा है, ये पूरा ही शानदार तरीके से भर देगा ये। और ज़्यादा एम्पियर नहीं चाहिए इसको, स्लो रेस पे, बिल्कुल स्लो रेस पे उठाता है ये। 10 एम्पियर पे ये चल जाता है बिल्कुल पूरा दिन। और तेल खाता है ये 50 रुपये चक्कर का, मतलब एक लारी 50 रुपये तेल खागा ये बस। काम इसका बहुत ही शानदार है, ये देखिए जेसीबी की तरह उठेगा बिल्कुल एकदम। तो भाई बने रहिए, दिखाते हैं आप लोगों को। तो आप देख ही सकें भाई, ये ट्रैक्टर है ये। ये अपना 855 है। भाई पूरा भर चुका है ये अभी। तो अभी इसको कार का आएंगे बिल्कुल, थोड़ा बिनना बाकी रह गया है ये। तो फिर बने रहिए ब्लॉग में, दिखाते हैं हम लोग। तो भाई जा चुका है ट्रैक्टर अपना यहाँ पर, ये फाइनली पूरा भर चुका है। देखते हैं क्या रहता है। भाई फाइनली हमने भी ट्रैक्टर स्टार्ट कर लिया है।